दुनिया में कुछ ऐसे पक्षी भी हैं जिनकी आवाज बहुत ही ज्यादा डरावनी है, और लास्ट वाले पक्षी की आवाज सुनकर तो आप भी डर जाओगे। नंबर 1, केशोवेरी। इसकी आवाज सुनकर ऐसा लगता है जैसे ये पक्षी जबरदस्ती सांस ले रहा है। आप भी सुनो इसकी आवाज। नंबर 2, व्हाइट बेल बर्ड। इसकी आवाज आपको सुनने में फनी लग सकती है, मुझे तो इसकी आवाज बहुत अजीब लगी। सुन के देख लो। लास्ट वाले को देखने से पहले अगर आप भी इंसान के बच्चे हैं तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ध्यान रहे, लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जो इंसान का बच्चा है, किसी जानवर का नहीं। और अपने फोन की बैटरी कमेंट करो, देखते हैं किसकी ज्यादा है। लास्ट में आता है शुभिल नाम का ये पक्षी। इसकी आवाज ऐसी होती है जैसे कहीं पर गन फायर हो रही हो। खुद सुन लो।